अस्सलाम वालेकुम व्यूवर्स, आज पिस्तौल के बारे में 3 ऐसा तरीके बताऊंगा। अगर इस पर आप अमल करेगा तो आपकी पिस्तौल कभी भी ख़राब नहीं होगा। व्यूवर्स, ये 92 FS ब्रिटा पिस्तौल है। आपके पास जो भी हैंड गन्स हो, TT 30 बोर हो, जिगाना हो, ब्रिटा हो, जो भी पिस्तौल हो, लेकिन जो हम 3 तरीके बताएंगा, अगर इस पे आप अमल करेगा तो आपकी जो पिस्तौल है वो कभी भी ख़राब नहीं होगा। व्यूवर्स, अगर आप अपना पिस्तौल ख़राब होने से बचाना चाहते हो तो इस पे हमने कंप्लीट वीडियो बनाया है और वो वीडियो इस वीडियो की डिस्क्रिप्शन में है। वो वीडियो देखें और दोस्तों के साथ भी शेयर करें। थैंक्स फॉर वाचिंग।